तो आज सुबह हम दोनों अपनी बाइक को लेकर घूमने के लिए शहर के अंदर निकल जाते हैं, लेकिन तभी हमें रोड के बिल्कुल साइड में एक खटारा सी कार दिखाई देती है। अरे अरे भाई, ये देखो, लगता है कि ये कोई पुरानी सुपर कार है। चलो इसे जल्दी से अपने घर लेकर चलते हैं और इसे मॉडिफाई करेंगे। तो चलो सबसे पहले इस कार को अपने गैरेज के अंदर लेके चलते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो यार, कभी तो बिना कहे लाइक और सब्सक्राइब कर दो। तो मैं यहाँ पर गैरेज के अंदर तो पहुँच चुका हूँ, लेकिन यार इस वाली कार को बनने में तो 2 से 3 दिन लग जाने वाले हैं। तो चलो देखते हैं कि आखिर में ये कार कैसी बनकर तैयार होती है। और अगर आप लोग भी देखना चाहते हो तो जल्दी से पार्ट 2 कमेंट